अगर कोई आपसे पैसे उधार लेने के बाद वापस नहीं कर रहा है तो उससे ऐसे बात करो। पहला, अगर वो बोले कि भाई कल पक्का वापस कर दूंगा तो मुस्कुरा कर कहो कल तो सूरज भी निकल आएगा, पर तेरे पैसे वापस करने पर भरोसा नहीं है, अभी दे वरना मैं समझूंगा कि पैसे मैंने किसी भिखारी को दे दिए हैं। दूसरा, अगर वो घमंड में बोले कि इतना परेशान क्यों हो रहा है दे दूंगा, तो तुम सीधा जवाब दो परेशान नहीं हूँ, पर अगर आज पैसे नहीं लौटाए तो तू जरूर हो जाएगा। तीसरा, अगर वो कहे कि भाई अभी हालत खराब है तो ठंडे अंदाज में जवाब दो भाई हालत मेरी भी खराब हो सकती है अगर तूने मेरे पैसे नहीं दिए तो। चौथा, अगर वो बहाना बनाए कि भूल गया था तो सीधा बोलो भूलने वाले अक्सर मेरे ब्लैक लिस्ट में जाते हैं, पैसे निकाल या मेरी लिस्ट में शामिल हो जा। और हाँ, नाच गाना देखने से अच्छा है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर